نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون محترم حضرات گزشتہ جمعرات کو مجھے کچھ دیر ہو گئی تھی, آ تو گیا تھا میں اور کچھ حضرات بھی یہاں پر موجود تھے, ان کے سامنے میں نے کوئی دوسری بات عرض کر دی اور یہ سلسلہ جو میں نے شروع کیا تھا حساب و کتاب والا قیامت میں, حساب و کتاب والا اسے مؤخر کر دیا تھا. اقترب للناس حسابهم کہ بہت نزدیک آ لگا ہے لوگوں کے حساب کا وقت. اس کو میں پہلے عرض کر چکا تھا کہ کس قدر نزدیک آ لگا ہے. آدمی جب مر جاتا ہے تو وہ حساب و کتاب کی منزل میں داخل ہو جاتا ہے. موت کا کسی کو پتہ نہیں کہ کب آ جائے, اور دنیا سے جانا یہ بھی سب کے نزدیک یقینی اور لازمی ہے. اس لیے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ ہم لوگ کب حساب و کتاب کی منزل میں داخل ہو جائیں یعنی مر جائیں. ہمارے یہاں اردو میں مثل مشہور ہے کہ ایک تو گاہک کے وقت کا علم نہیں اور دوسرے موت کا علم نہیں. دکان پر گاہک کب آ جائے گا پتہ نہیں, کوئی نہیں بتا سکتا. اسی طریقے سے موت کب آ جائے گی کچھ پتہ نہیں. بڑے بڑے آلات اس زمانے میں ایجاد ہو گئے جس پر انسان آج کا انسان فخر کرتا ہے, حالانکہ یہ کچھ بھی نہیں. جتنی چیزیں ایجاد ہوئی ہیں یہ سب نقالی ہیں, لیکن کوئی ایسا آلہ آج تک نہ ایجاد ہوا نہ ہو سکتا ہے کہ جس سے صحیح صحیح وقت موت کا معلوم ہو جائے. موت آئی اور حساب و کتاب کی منزل میں داخل ہو گیا. اب آپ بتائیے کہ کس قدر نزدیک ہے انسانوں کے حساب کا وقت. آنکھ بند ہوئی اور قبر کے اندر پہنچ گئے, اس قدر نزدیک ہونے کے باوجود اس قدر غفلت ہے, اتنی زیادہ غفلت ہے نہ صرف کافروں کو بلکہ اس زمانے میں امت مسلمہ کو, کہ اس سے پہلے تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملی. حساب و کتاب سے جس قدر غفلت, اپنی موت سے جس قدر بے خبری, اور اپنی قبر سے جس قدر لاپرواہی اس زمانے میں ہے امت مسلمہ کو, اس سے پہلے کبھی تاریخ امت کے اندر نظیر نہیں ملتی ہے. اس کے بہت سے اسباب ہیں, خود بخود تو یہ بات نہیں ہوئی, اسباب بہت سے ہیں. حالانکہ امت بھی جانتی ہے اور کافر بھی جانتے ہیں کہ کچھ پتہ نہیں کب موت آ جائے, کچھ پتہ نہیں. بہرحال موت آتے ہی وقت منزل حساب شروع ہو جاتی ہے, اور اصلی حساب و کتاب تو ہوگا آخرت میں یوم حساب میں. قبر میں پہنچتے ہی بعض پرس شروع ہو جاتی, جیسے کسی کو پکڑا جائے, گرفتار کیا جائے, حوالات میں رکھا جائے, تو حوالات میں بعض پرس ہوتی ہے اور اس کا اصل فیصلہ عدالت میں ہوتا ہے.
बस ये वक्त जो है मौत से लेकर आखिरत तक का, ये वक्त ऐसा ही है मुजरिमों के लिए कि बाज पुरुष के लिए उनको बंद कर दिया गया हवालात में। जैसा यहां पर वो तफ्तीश के अंदर मामला जाहिर होगा यानी कब्र के अंदर, वैसा ही उस मुजरिम के साथ मामला किया जाएगा कयामत तक। और अगर कोई मोमिन है, आमाले सालेह भी उसके पास है, अल्लाह ताला को राजी और खुश रखने की वो कोशिश करता रहा है, शैतानों से बचने की फिक्र करता रहा है, तो उसके लिए ये कब्र जो है वे वेटिंग रूम है फर्स्ट क्लास का। दुनिया की मिसाल देकर समझा रहा हूं, वेटिंग रूम है फर्स्ट क्लास का कि उसमें तमाम तर आसाइशें हासिल होती हैं। और वहां पर बाज पुरुष अगर होती है तो बहुत मामूली सी, और कयामत तक के लिए उसको फिर इसी नेमत के अंदर रखा जाता है कि जो कब्र में हासिल हुई। मकसूद तो मेरा यह था कि मौत आते ही मंजिल हिसाब में दाखिल हो गया। अव्वलन इब्तदाई तफ्तीश तफ्तीश होगी जो कब्र में होती, और उसको मैं पहले कई मरतबा बता चुका हूं, और इस तफ्तीश में जो नतीजा सामने आएगा उसी के मुताबिक उस शख्स के साथ मुआमला किया जाएगा मौत के वक्त से लेकर आखिरत तक कयामत तक, अच्छा या बुरा। उसके बाद असली हिसाब व किताब है जिसको कुरान करीम ने यौमुद्दीन और यौमुल हिसाब कहा है। वो हिसाब व किताब हमारी दुकानदारी का नहीं, हमारी कंपनियों का और फैक्ट्रियों का नहीं, वो हिसाब किताब होगा वहां पर अपनी अपने उस जिंदगी के सरमाए का जो दुनिया में गुजारा है, जो गुजारा है, जो वक्त गुजारा है, या उस सरमाए को बहाया है, उसका हिसाब होगा। यानी ये चंद साला जिंदगी जो हम में से हर एक को मिली है, 70, 80, 90, 100 साल की, इस पूरी जिंदगी का हिसाब होगा। उसी के जिम्न में और हिसाब भी आ जाएंगे जो मुताल्लिक हैं उस इंसान के। यह हिसाब होगा रब्बुल आलमीन के सामने। है किसी की मजाल के वहां पर खड़ा हो जाए बगैर लर्जे? है किसी की मजाल? अदना सा थानेदार उसके सामने खड़े होते हुए शरीफ आदमी घबराता है? रब्बुल आलमीन, रब्बुल अरबाब, खालिक कायनात और यौम हिसाब का मालिक, उसके सामने खड़े होने की जुरत कौन कर सकेगा? जब खड़े होने की जुरत न होगी तो फिर हिसाब और किताब के वक्त उसका क्या हाल होगा? मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, डरो उस वक्त से जिस वक्त हम में से हर एक को यह मामला पेश आने वाला है। न इसमें मर्द मुस्तस्ना है न औरतें, यौम हिसाब में तो सभी हाजिर होंगे, बच्चे भी, बूढ़े भी, जवान भी, अधेड़ भी, औरतें भी, मर्द भी, मोमिन भी, काफिर भी, नेक आदमी भी, बद आदमी भी, एक भी इस हिसाब से मुस्तस्ना नहीं होगा। सिर्फ हजरात अंबियाए किराम मुस्तस्ना होंगे। ये यौम हिसाब है, इससे डरो।
इस यौम हिसाब में तमाम जिंदगी के एक एक लम्हे का हिसाब देना है। किस तरह ये जिंदगी गुजारी, हमने जो तुम्हें ये सरमाया अता फरमाया था जिंदगी का, इसको तुमने किस तरीके से गंवाया या तुमने इससे किस तरीके से कमाया, गंवाया या कमाया, इसका हिसाब दो। ये तो ऐसी बात है कि जो हर मोमिन और हर मोमिना के ईमान में दाखिल है, इसके बगैर ईमान हो ही नहीं सकता। इसलिए मैं इस पर ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। मुझे तो ये अर्ज करना था कि हिसाब किस किस चीज का होगा इस जिंदगी में, सरमाए जिंदगी में किस किस चीज का हिसाब होगा। सो इस सिलसिले में मैं मुख्तसर सी बात अर्ज करता हूं, तफसीलात बाद में आती रहेंगी इंशाअल्लाह ताला। हुकूकुल्लाह, बंदे पर हुकूक हैं। दुनिया में जो भी बंदा या बंदी है उस पर इस्लाम ने हुकूक आयद किए हैं, लाजिम किए हैं। अल्लाह के हुकूक, बंदों के हुकूक और अपनी जान के हुकूक, ये तीन किस्म के हुकूक हैं जो हर बंदे हर बंदी पर लाजिम हैं और अल्लाह ने आयद किए हैं, फर्ज किए हैं। बंदों यानी अल्लाह के हुकूक, खालिक के हुकूक यानी उसके अहकाम पर अमल करना, ये हक है हमारे रब का। आप जरा सोचिए कि हमें हमारा अफसर चंद टके देता है, चंद टके तनख्वाह में, लेकिन हम पाबंद हैं इस बात के कि उसका हुक्म माने, नहीं मानेंगे कान पकड़ के निकाल दिया जाएगा। क्या पूरी दुनिया इस पर नहीं चल रही है, तरीका दुनिया का नहीं? वो रब्बुल आलमीन जिसने हमें पैदा किया, उसने हमारी परवरिश की यानी मां बाप के जरिए, और हमें इस दुनिया के अंदर बड़ी नेमतों में रखा, ऐसी ऐसी नेमतें अता फरमाई जो उसके बंदों में से लाखों को हासिल हो, क्या उसका कोई हक हमारे ऊपर नहीं है? जरा सोचो हजरात, सोचो, उसका तो सबसे बड़ा हक होना चाहिए। वो अगर न चाहता तो हम पैदा ही न होते, और अगर पैदा हो गए थे और वो न चाहता तो हम बचपन में ही मर जाते या मां के पेट में मर जाते। पैदा होने के बाद अगर वो चाहता तो हमें बदतरीन किस्म का आदमी बना देता, गैर मुहज्जब और जंगली आदमी बना देता। उसने कितना करम किया, कितना बड़ा इनाम हमारे ऊपर किया कि हमें ऐसी ऐसी नेमतें, ऐसे ऐसे आदात, अखलाक, अतवार हमें अता फरमाए, क्या उसका कोई हक नहीं? जिंदगी उसने दी, ये सरमाया उसने अता फरमाया, इस जिंदगी में क्या उसके लिए एक दो घंटे हमारे पास नहीं? उसी की दी हुई नेमत, उसी की अता की हुई अमानत यानी सरमाए जिंदगी, क्या हम इस सरमाए जिंदगी को, जिंदगी में थोड़ा सा वक्त उसके हुकूक और उसकी इबादत के लिए नहीं निकाल सकते? कैसा जुल्म है, किस कदर नाशुकरी है और किस कदर यह हक नासिपासी है कि हम हक ही नहीं पहचानते उसका। मां बाप हैं, जाहिरी तौर पर उन्होंने हमें परवरिश किया, बहुत सी
मुसीबतों से, बीमारियों से, सर्दी से, गर्मी से, भूख से, प्यास से उन्होंने हमें इस दुनिया में बचाया, हमारी जरूरियात को उन्होंने पूरा किया। हम में से हर मोमिन और हर मोमिना जानते हैं कि माँ बाप का हक है, बहुत बड़ा हक है। तो वो रब्बुल आलमीन जिसने अव्वल से आखिर तक हमारे साथ एहसानात का ढेर लगा दिया, नेमतों का अंबार लगा दिया हमारे पास, क्या उसके लिए हमारे पास थोड़ा सा वक्त नहीं? इस बात को सोचें, गौर करें कि हमारे पास कितना वक्त है अल्लाह के लिए, अपने मालिक के लिए। रही सही एक नमाज है जिसकी अहमियत और जिसकी अजमत हर मोमिन जानता है। जरा देख लीजिए अपने मुआशरे का सर्वे करके कि कितने हैं इसके अंदर पांचों वक्त के पक्के नमाजी और कितने हैं गंडेदार नमाजी, और एक कसीर तादाद मिलेगी कि जो नमाज से बिल्कुल बेपरवाह, बिल्कुल गाफिल, हत्ता के न जुमे की नमाज पढ़े न ईदैन की नमाज पढ़े। क्यों साहिब, ये शुक्रगुजारी है अपने रब? एक साहब तो उनकी वफात हो गई, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, उनकी उम्र उस वक्त होगी तकरीबन 15-20 साल। उनके चचा ने मेरे सामने कहा कि भाई चल नमाज पढ़, कहने लगे कि मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, या पढ़ूंगा ईद की नमाज या फिर लोग पढ़ेंगे मेरे जनाजे की नमाज, बस मैं नहीं जानता इसके अलावा नमाज को। मुसलमान थे और मौजूदा जहालत के अंदर जो यूरोप से हमारे ऊपर मुसल्लत की गई है उसके अंदर बिल्कुल मशहूर और मुनहमिक थे। इल्म के झूठे झूठे इल्म के नाम पर यह जहालत जो हमारे जहनों पर मुसल्लत कर दी है अहले यूरोप ने, इसके वो बड़े दिलदादा थे, फरेफ्ता थे। नमाज के बारे में फरमा रहे, मैं पढ़ूंगा तो ईद की नमाज पढ़ूंगा या लोग फिर मेरे जनाजे की नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। बहरहाल ये कैफियत है इस मुआशरे की कि कसीर तरीन तादाद इस मुआशरे की कि जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कहलाता है, वो है कि जो नमाज से बिल्कुल बेपरवाह, बिल्कुल गाफिल, जो जितना ऊंचा हो गया आज की जंगली तहजीब में इतना ही वह नमाज से गाफिल होता चला गया। क्यों साहिब, जरा गौर करो, क्या ये अपने रब की शुक्रगुजारी है? मैंने शायद आपसे भी कहा था, पूछा था कभी, और आज फिर और मैं अक्सर पूछता रहता हूं इन हजरात से कि जो ईमान वाले हैं और वो बैठते हैं दर्स में मजलिस में, कि भाइयों मुझे एक बात का जवाब दे दो कि हम उम्मत हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिला शक व शुबा, आपके नाम पर हम दुनिया में जीते हैं, आपके वसीले और आपके तुफैल से हमें थोड़ी बहुत इज्जत मिली हुई है, लेकिन जरा मुझे ये बता दो कि अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी मौजूदा हालत को देखें तो वो अपना उम्मती हमें समझेंगे या नहीं, बता दो। हमारी जो मौजूदा मुआशरत है, जो हमारी शक्ल सूरत है, जो हमारे घर की मुआशरत है, जो हमारा रहन सहन है, हमारे कारोबार है, और ये तमाम चीजें जो हमारी इस दुनिया के अंदर भरी हुई हैं, अगर इन हालात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें तो जरा खुदा के लिए इंसाफ से बता दो कि आप हमें अपना उम्मती तस्लीम करेंगे? आपसे भी यही सवाल। हमारे बच्चों को देखें कि किस तरह वो दर बदर मारे मारे फिर रहे हैं,
उन्हें न मंजिल मिलती है न उनका मकसूद कुछ ऐसा मिलता। जानवरों की तरह जिंदगी बनाने के जिंदगी गुजारने के लिए हमने छोड़ रखा है। क्या उनको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बच्चों को देखकर क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना उम्मती उनको समझेंगे? आप जरा गौर करो इसके ऊपर तमाम हजरात। ला मुहाला आप यही कहेंगे इसके जवाब में कि आप नहीं समझेंगे। उम्मत ऐसी हो नहीं सकती। आपकी उम्मत और इस कदर अल्लाह ताला से सरताबी करने वाली और उसके आकाम से गाफिल आपकी उम्मत नहीं हो सकती। इबलीस तो हो सकता है और इबलीस की उम्मत हो सकती है, आपकी नहीं हो सकती। आपका जवाब अकली तौर पर तो यही होगा, लेकिन क्या करें कि हम आंखों से देख रहे हैं कि इस उम्मत का यह बुरा हाल हो चुका है। और मैं गालिबन पहले भी आपको बता चुका हूं और नहीं बताया है तो सुन लीजिए। हदीस शरीफ में है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपकी बारगाह में उम्मत के आमाल इजमाली तरीके पर हफ्ते में दो दिन पेश किए जाते हैं। दो दिन पेशी होती है उम्मत के आमाल की इजमाली तरीके पर, तफसीली नहीं। तफसीली तो हमें हिसाब में होगी। एक पीर के दिन और एक जुमेरात के दिन, आज जुमेरात है, इन दो दिनों में आपके सामने पेशी होती है उम्मत के आमाल। अब जरा इंसाफ से बता दीजिए कि इस मौजूदा उम्मत के आमाल देखकर आप खुश होते होंगे या रंजीदा? बताइए। हमारी इस उम्मत के, अपनी इस उम्मत के जो आपके नाम पर है इस दुनिया में, इनके आमाल को देखकर आप दो दिन हफ्ते में रंजीदा होंगे या खुश? जाहिर है कि आप यही फरमाएंगे कि रंजीदा होंगे। अब आप बताइए है क्या हमारे पास, हम क्या कर रहे हैं? हम अल्लाह का हक अदा कर रहे हैं, रसूल का हक अदा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? हकीकत यह है कि हमने रसूल को भी नाराज कर रखा है और अल्लाह को भी नाराज कर रखा है। किसने? इस उम्मत मुस्लिमा ने नाराज कर रखा। और यह भी यकीन रखिए, हदीसों के अंदर कुरान करीम भी बता रहा है कि जिससे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो जाएं वो दुनिया में भी तबाह हो बर्बाद होगा और आखिरत में अल्लाह ही बेहतर जानता है क्या होगा। आप हमसे नाराज हैं, इस वक्त नाराज हैं, उम्मत को कहां से इज्जत मिल जाएगी इस दुनिया में? इस उम्मत को कहां से शान और शौकत हासिल होगी? आपको नाराज करके हो नहीं सकती। खबर लो हजरत अपनी और अपने बाल बच्चों की कि हमने किस ढब पर उन्हें डाल दिया है, किस तरह हमने उनको आजाद छोड़ दिया है। अल्लाह के हुकूक अदा करने का हमें ख्याल तक नहीं होता, न अपनी तरफ से न अपने बाल बच्चों की तरफ से। मैं एक मिसाल दिया करता हूं कि अगर महल्ले में किसी घर में आग लग जाए, खुदा न करे, मां अपने बच्चों को समेट कर बैठ जाती, बाप अपने दरवाजे में ताला लगा देता है कि ये बच्चे बाहर निकलकर वहां न पहुंच जाए, हालांकि वो आग अभी दूर है, करीब नहीं है। खुदा न करे, खुदा न करे अगर करीब हो तो उस घर के अंदर न बाप रहेगा, न मां रहेगी, न बच्चे रहेंगे, सबको खींचते हुए बाहर निकल के भाग जाएंगे। इस दुनिया में क्या ऐसा नहीं होता? साहिबो घर घर आग लगी हुई है, गुनाहे कबीरा की आग लगी हुई है, नमाजों के छोड़ने की आग लगी हुई है, जमात को तर्क कर देने की आग लगी हुई है। हमें कभी ख्याल हुआ कि अपने बच्चों को उधर न जाने दें, हम खुद भी वहां पर न जाएं?
और अगर खुदा न करे हमारे घर में ये आग आ जाए तो हम अपने बच्चों की और अपनी जान की हिफाजत और उनके तहफ्फुज़ का इंतजाम न करें। गुनाहे कबीरा आग है आग, नमाज का और जमात का छोड़ देना आग है आग। और ये आग कौन सी है? ये मेरी और आपकी लगाई हुई आग नहीं है, ये आग है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लगाई हुई। हदीस शरीफ में है, पानी मिला क्या? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जमात के सिलसिले में कि मैंने ये इरादा किया कि मैं अपनी जगह किसी को जमात नमाज पढ़ाने के लिए खड़ा कर दूं, फिर मैं मुसलमानों की बस्ती में यानी मदीने मुनव्वरा में निकलूं और ये देखूं कि कौन कौन से मर्द नमाज में नहीं जा रहे, जमात में शरीक नहीं हो रहे। जिस घर में मुझे ऐसे मर्द मिल जाएं कि जो नमाज में बगैर जमात में बगैर किसी उज्र के शरीक नहीं हुए, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं उस घर को आग लगा दूं। जमात में शरीक न होने वाले के घर को आग लगा दूं, ये रहमतुल लिल आलमीन फरमा रहे हैं। जिन्होंने काफिरों के सिलसिले में फरमाया कि उन्हें आग में डालकर जलाओ नहीं, कत्ल के मुस्तहिक हो कत्ल कर दो लेकिन आग में न जलाओ। किसी जानवर को आग में जलाने से आपने मन फरमाया, लेकिन जमात छोड़ने वाले के हक में फरमा रहे हैं कि मैं उसके घर को आग लगा दूं। मगर चूंकि वहां पर औरतें हैं, बच्चे हैं जिन पर जमात लाजिम नहीं, उनकी वजह से मैं छोड़ देता हूं। यह आग लगती है हजरत हुजूर की जानिब से उन घरों में, अल्लाह हमें महफूज रखे कि जहां पर बगैर किसी उज्र के मर्द जमात से नमाज नहीं पढ़ते। जमात का जब यह हुक्म है तो नमाज का क्या हुक्म होगा? खैर मैं तो ये बात अर्ज कर रहा था कि देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश हैं या नाराज, ला मुहाला आप यही फरमाएंगे कि आप हमसे नाराज हैं। अब आपको राजी करने की फिक्र कीजिए, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हक है हर उम्मती पर, जो अभी मैं इंशाअल्लाह बाद में हुकूक की तफसील जहां पर आएगी कि हुकूक अपनी जान के क्या हुकूक हैं, अल्लाह के क्या हुकूक हैं और बंदों के क्या हुकूक हैं, उनके अंदर कुछ थोड़ी सी अर्ज कर दूंगा। हुजूर अलैहिस्सलाम के भी हुकूक हैं और हर उम्मती पर हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत, बच्चा हो या बूढ़ा, नौजवान हो या वो अधेड़, हर उम्मति पर है। और आपके हक अल्लाह के हुकूक के बाद सबसे बड़ा आपका हक है, मां बाप का भी इतना बड़ा हक नहीं जितना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक है। तो जरा सोचिए तो सही कि हम किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, हमारा क्या हश्र होगा। आखिरत तो अभी हमारे एतबार से दूर है, लेकिन इस दुनिया में हमारा क्या हश्र होगा, क्या अंजाम होगा? गौर किया आपने कभी? अल्लाह और उसके रसूल को नाराज करके ये उम्मत दुनिया में फलाह नहीं पा सकती, पस्त होगी, जलील होगी और ज्यादा जवाल इसके ऊपर आएगा, ये फला नहीं पा सकते। याद रखिए कि हमारे नजदीक भी और अल्लाह के नजदीक भी दुश्मनों के साथ मुआमला हमारा और होता है, दोस्तों के साथ और होता है। हम दोनों को एक पल्ले में नहीं रखते, बल्कि दुश्मनों के साथ मुआमला दूसरा होता है, दोस्तों के साथ दूसरा होता है। हमारा मुआमला अपनी औलाद के साथ जो होता है वो दोस्तों वाला मुआमला है, और हमारा मुआमला दुश्मनों के साथ जो होता है दुश्मनों वाला मुआमला होता है। यही अल्लाह ताला के दरबार में,
कि उसके दरबार में मुसलमानों के साथ मुआमला और है क्योंकि वो इसके दोस्त हैं, और काफिरों के साथ मुआमला और है क्योंकि वो दुश्मन है। बाकी अगर काफिरों को इस दुनिया में सूदखोरी से और माल हराम से तरक्की मिली है तो मुसलमानों को इससे हरगिज नहीं मिलेगी। अगर काफिरों को गुनाह आलूद जिंदगी से ऐश इशरत हासिल हुआ है तो मुसलमानों को हरगिज हासिल नहीं होगा। अल्लाह ने उनको छूट दे रखी है कि कर लो, जब वक्त आएगा टेठुआ दबा देंगे और सब खाया पिया निकलवा लेंगे। मुसलमानों के साथ ही मामला नहीं, मुसलमानों के साथ वो मामला है कि जो माँ बाप अपनी औलाद के साथ करते हैं, मारते भी हैं, झिड़कते भी हैं, डांटते भी हैं, प्यार भी करते हैं और हर चीज का ख्याल रखते हैं। हम ये समझे अपनी उल्टी और औंधी अक्ल से कि चूंकि वो दुनिया के अंदर इन चीजों पर अमल करके ऊपर पहुंच गए, हमें भी वही इख्तियार करना चाहिए, कभी कामयाब नहीं होंगे। मेरी नजर में आज इस उम्मत का सबसे संगीन मसला यूरोप की जानिब से आने वाली यलगार है जिसने हमारे जहनों को बिल्कुल जहर आलूद कर दिया है और इस्लाम से, कुरान से, अल्लाह से और रसूल से बागी बना दिया। यह है सबसे बड़ा संगीन मसला इस वक्त इस उम्मत का। इसीलिए आप देखते हैं कि मेरे हर बयान में यह बात जरूर आ जाती है। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए अपनी इस्लाह की और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची गुलामी। दुआ करें अल्लाह ताला हमें अता फरमाए और दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इन इबलीसों और इबलीस के चेलों से अल्लाह ताला हमें और हमारे बच्चों को महफूज रखें और सिरात मुस्तकीम पर हम सबको चलने की तौफीक अता फरमाए और दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें अमन अमान अता फरमाए, बद अमनी से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला हम में से जो बीमार हैं उनको शिफाए कुल्ली अता फरमाए, हम सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको कुरान करीम से शेफ्तगी, फरेफ्तगी और मोहब्बत अता फरमाए और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमको अपना सच्चा गुलाम बना ले और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा उम्मती बनने की हमें तौफीक अता फरमाए और दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी हालत जार को दुरुस्त फरमा दें और दुनिया में भी इज्जतें अता फरमाए, आखिरत में भी इज्जतें अता फरमाए। बिरहमत गया अरहम अर्राहिम।